ये रिचार्जेबल कैंपिंग एलईडी लाइट है, देख सकते हैं। ये सोलर सिस्टम भी, सूर्य की रोशनी से भी ये चार्ज होगा। इसमें एसी सॉकेट जो है एसी से चार्ज होगा, ठीक है। इसमें बैटरी प्रॉब्लम है, बैटरी चेंज करेंगे। देख सकते हैं ये 1200 mAh का है, 3.7 वोल्ट, ठीक है। इसका ये सॉकेट लगाएंगे, मोबाइल चार्जिंग सॉकेट है। अब ये मोबाइल के चार्जर से ही चार्ज होगा। ये 1 के रेजिस्टेंस है। ये आपका एक एलईडी लगेगा, इसमें से एक 4007 डायोड लगेगा, एक पीस, ठीक है। इसको ओपन करते हैं। देख सकते हैं ये बन ही चुका है। ये बैटरी को निकालना होगा, ये बैटरी है इसका। सब टूटा हुआ है, खुला हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें 3 पीस बैटरी है, देख सकते हैं। ये सीरीज कनेक्शन रहता है, ठीक है। ये वोल्ट कितना वोल्ट का है देखना होगा। सीरीज में वोल्टेज बढ़ जाता है। बैटरी देख सकते हैं 1.2 है, 1.2 मान के चलिए। और क्या, बैटरी ख़राब हो चुका है, सही से चार्ज नहीं है। 1.2 तो आप तीनों का सीरीज करिएगा। 1.2 देखिए दिखा रहा है 1.2, ठीक है। अगर तीनों का सीरीज करिएगा तो यही कितना होगा, 3.7 वोल्ट हो ही जाएगा। और मेरा भी 3.7 वोल्ट का है, आप लगा सकते हैं। 1200 mAh का है। इसको देख सकते हैं ओपन इधर से नहीं होगा, एक भी स्क्रू इधर नहीं दिया हुआ है। इसे इस साइड से खोलते हैं, देखते हैं। यहाँ से खुलेगा, आप देख सकते हैं। हर चीज़ पर आप ध्यान दे के खोलिए। देखिए यहाँ सब गार्ड बनाया गया है। ये माइक्रो स्विच है, ये जब इस तरह से जाता है तो ये जलता है, आप देख सकते हैं। ये माइक्रो स्विच इस तरह से टच हो जाता है तो ये जलता है, इस तरह से दब जाता है। तो देख रहे हैं ये गार्ड पर दब जाएगा तब ये लाइट जलेगा। इससे ये लाइट जलेगा इस स्विच से। इसमें 2 स्विच का प्रयोग किया गया, इसमें इस्तेमाल। इसको बंद करते हैं, इसको देखते हैं स्क्रू खोल के। ये स्क्रू ओपन हो गया। सब तार टूटा हुआ है, देख सकते हैं। खुला हुआ सर्किट है, ठीक है, कोई बात नहीं है। ये माइनस है, ये प्लस है, यानी ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। तो ये आपका ग्राउंड का है। एक मैंने क्या बोलते हैं इसको, न्यूट्रल का है। ये न्यूट्रल में न्यूट्रल डाल के पहले टेस्ट करते हैं। न्यूट्रल इस जगह से फेस लिया है, देख सकते हैं ये जल रहा है, ठीक है।
यानी समझ में आ गया इसका कनेक्शन। ठीक है, इसको साइड करते हैं। ये सर्किट है इसका। इसको निकाल ही देते हैं। देख सकते हैं ये किस तरह का कनेक्शन है। एक एलईडी दिया हुआ है, एसएमडी डायोड दिया हुआ है, रेक्टिफायर डायोड है। ये एलईडी के लिए रेजिस्टेंस दिया हुआ डायोड है, बस और कुछ नहीं है इसमें। एक यहाँ पीएफ रहता है, शायद पीएफ नहीं है। ठीक है, इसको तो हमको डीसी बनाना है। एसी को हटाकर इसको साइड में रखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर कनेक्शन करना होगा। इस सॉकेट को बैठाना होगा, सॉकेट और एलईडी। इस जगह पर सही रहेगा। इस जगह पर इससे ये गार्ड के नीचे ही बैठेगा, नहीं तो ये आकर बोर्ड नहीं बढ़ने देगा उसका ऊपर वाला। इस जगह पर इसको हम गरम करके इसको डाल देंगे इस जगह पर। और हल्का सा बड़ा हो गया। और ये आपका हो गया। ठीक है, ये चार्जिंग सॉकेट, ये एलईडी है, आप देख सकते हैं। बड़ा पिन होता है, ये पॉजिटिव होता है, छोटा वाला नेगेटिव होता है। अगर मान लिया कट गया बीच से तो कैसे समझेंगे कौन सा नेगेटिव है कौन सा पॉजिटिव है इसका। तो इसमें राउंड में एक कट होता है, आप देख सकते हैं। ये हल्का सा यहाँ पर कट है, तो ये नेगेटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया। ठीक है, ये 4007 डायोड है एक पीस। ठीक है, 1 के रेजिस्टेंस लगेगा। और इस तरह से सर्किट आप देख सकते हैं, इस तरह से ये कनेक्शन होगा। ये चार्जिंग सॉकेट हो गया। ये 4007 डायोड है, 1 के रेजिस्टेंस है, एलईडी है। ये बैटरी है आपका। ठीक है, 5 वोल्ट इन करेगा। अगर 5 वोल्ट यहाँ देते हैं तो यहाँ आउट होगा। अगर इसको पलट देते हैं डायोड को तो ये आउट नहीं होगा। जैसे कि यहाँ पर अगर हम यहाँ 5 वोल्ट देंगे तो इधर नहीं आउट होगा। अगर इस जगह पर देंगे 5 वोल्ट तो इधर आउट होगा। इसीलिए ये हम देख सकते हैं इसका कनेक्शन है। ये पॉजिटिव हो गया। इसमें जोड़ते हैं। सबसे पहले इस तरह कर लीजिए, ये हो गया। उसके बाद ये यहाँ पर लगेगा। ठीक है, हो चुका है ये। इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं सबसे पहले। उसके बाद कुछ समझाना होगा, थोड़ा कुछ।
देख सकते हैं सोल्डरिंग हो चुका है। अब इसको इस तरह से इसको, ये बड़ा हो चुका है, ये हार्ड है, इसको कटिंग कर देते हैं क्योंकि ये हार्ड पिन है। इसमें हम चार्जिंग सॉकेट का कनेक्शन करेंगे। ये सोलर पैनल है, इसको भी इसी में ले लेंगे। इसका नेगेटिव पॉजिटिव देख लेते हैं। सबसे पहले इसका भी माइनस प्लस का सिंबल दिया रहता है, देख सकते हैं। ये माइनस है, ये माइनस है तो ये प्लस होगा, प्लस का सिंबल दिया हुआ देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये माइनस को माइनस में ही ऐड करना होगा आपको। ये मान लीजिए बैटरी का माइनस हो गया, ये एलईडी का है, ये आपका यहाँ लगेगा पॉजिटिव है। ये सूर्य की रोशनी से ही चार्ज होगा ये इससे। वैसे सोलर प्लेट का ये कनेक्शन है। ठीक है, इसमें से 2 वायर ले लेते हैं इसको। ये बैटरी के लिए 2 पॉइंट निकाल देते हैं। एक रेड वायर होगा, रेड वायर यहाँ पर जाएगा। इसको बड़ा पिन है, इसको कट कर देते हैं। हम देख सकते हैं ये किस तरह से हो चुका है। ये 5 वोल्ट जाएगा, ये पॉजिटिव जाएगा चार्जिंग सॉकेट का, यह माइनस जाएगा यानी नेगेटिव जाएगा। ठीक है, अब इसको हम इस सॉकेट में इसको कनेक्शन करेंगे। थोड़ा पेस्ट का इस्तेमाल कर लेते हैं। हार्ड तार रहेगा यहाँ तो। इन पिनों को देखने के लिए कौन सा पॉजिटिव है कौन सा नेगेटिव है ये भी ज़रूरी है। तो ये मोबाइल चार्जिंग लगाएंगे, देख सकते हैं ये इसी से मालूम चलेगा कि कौन सा इस पिन का नेगेटिव है कौन सा पॉजिटिव है। मीटर से चेक करते हैं कौन सा इसमें नेगेटिव है कौन सा पॉजिटिव है। इसका 5 वोल्ट का है, देख सकते हैं ये 5 वोल्ट है। मीटर में देख सकते हैं 5.7 है। ठीक है, तो ये आपका रेड वाला पॉजिटिव हो गया, ये ब्लैक वाला प्रोड नेगेटिव हो गया। तो ये आपका पॉजिटिव है, ये सही है, जा रहे हैं हम, सही कनेक्शन है।
अभी तक का। देख सकते हैं एलईडी जल चुका है, इंडिकेटर। ठीक है, इंडिकेटर जल चुका है। आपके पास अगर ये मीटर नहीं होगा फिर भी आप समझ सकते हैं कौन सा आप एलईडी द्वारा, एलईडी को जैसे हम समझा चुके हैं कौन सा नेगेटिव है कौन सा पॉजिटिव है, तो आप एलईडी से ही रेजिस्टेंस देखो आप चेक कर सकते हैं कौन सा इसका नेगेटिव है कौन सा पॉजिटिव है। इस साइड से जाइएगा तो आपको कट नहीं मिलेगा, तो यही आपका पॉजिटिव है। ठीक है, यहाँ पर आप सटा के देखिए यहाँ पर एक स्विच है, जो ये सामने आपका स्विच होता है, ये स्विच है। एक माइक्रो स्विच का प्रयोग किया गया इस स्विच का, ये है माइक्रो स्विच। ये आपका नेगेटिव से ही ये ऑन ऑफ कर रहा है लाइट को, एलईडी लाइट के नेगेटिव से ही। ये जब सटता है तो इस तरह से ये सर्किट आपका जलेगा। इसके लिए ये सर्किट है, ये एलईडी लाइट है, आप देख सकते हैं। ये बैटरी से जाता हुआ ये नेगेटिव है, आप देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर जाकर मिला गया सर, ये टच करेगा तो यहाँ पर जाएगा, यहाँ से यहाँ ये चलेगा। यहाँ पर ये पॉजिटिव डायरेक्ट ढुका हुआ है, और इसका भी पॉजिटिव आप देख सकते हैं डायरेक्ट ढुका, ये बैटरी का पॉजिटिव है। ठीक है, ये 4007 डाइड है, 4 पीस एसएमडी इसमें लगा हुआ है, लेकिन हमने इसको एसएमडी नहीं देखे, ये दिया है। ये 1 के रेजिस्टेंस है, एलईडी है, ये पीएफ है, ये 1 के रेजिस्टेंस है। ये लाइन 220 इन करता था पहले, लेकिन अब ये चार्जिंग सॉकेट है, इसका फुल कनेक्शन है। ये इस आप देख सकते हैं, ये डाइड है एसएमडी। ये एसएमडी डाइड है, रेक्टिफाइड डाइड था, ये भी स्टैंड था, ये रेजिस्टेंस है। ये रेजिस्टेंस 2 पीस दिया हुआ था, 1 मेगा ओम से। ठीक है, इसको हटाते हैं, इसको भी हटाते हैं, सब चीज़। अब इसका कनेक्शन सोचिए कि ये नेगेटिव है। अब ये देखिएगा ये नेगेटिव है, ये स्विच में गया है आपका, देख सकते हैं। ये लो वायर है, ये लो इस जगह पर आया है स्विच में। ठीक है, ये देख रहे हैं, ये एक स्विच में गया है, ये भी यहाँ से इस स्विच में आया है सामने वाला में, और फिर ये यहाँ पर आया स्विच से। इसका यही कनेक्शन है। और पहले इसको हम आपको दिखा रहे हैं किस हिसाब से हो रहा है ये कनेक्शन। ये बैटरी से हम आपको चला के दिखाएंगे। इसको चार्जिंग सॉकेट को हटाते हैं सबसे पहले। डायरेक्ट कनेक्शन इसी में करते हैं सबसे पहले, यही ठीक रहेगा।
इस जगह पर ये इसका न्यूट्रल कनेक्शन होगा। ठीक है, ये हो चुका है इसका न्यूट्रल नहीं पॉजिटिव नेगेटिव हो चुका है, सॉरी। ये आपका नेगेटिव पॉजिटिव बाकी है। पॉजिटिव का एक वायर उठा के देना होगा, जो पतला वायर लगेगा इसी में से हम इसको कट करते हैं। छोटा सा वायर देना होगा। ठीक है, इसका पॉजिटिव पर ये ब्लू वायर देते हैं। देख सकते हैं ये पॉजिटिव पे प्लस का सिंबल दिया हुआ है। पॉजिटिव ही हमको देना है क्योंकि हम नेगेटिव का कनेक्शन कर चुके हैं। ठीक है, ये हो चुका है। अब ये डायोड के एक कैथोड पे जाएगा, लाइन आउट होगा 5 वोल्ट। ठीक है, जहाँ बैटरी लगेगा। ठीक है, ये बैटरी के दोनों ही पॉइंट पर, यहाँ पर इस पॉइंट पर बैटरी लगेगा, दोनों ही बैटरी के पॉइंट पर। अब इसको हम आपको देखिए कनेक्शन करके दिखा रहे हैं किस तरह से ये वर्क करता है। ये पूरी तरह खुल चुका है, देख सकते हैं ये जल चुका है। ये स्विच वर्क कर रहा है इसका। ये भी बैटरी से कनेक्शन है, आपके सामने देख सकते हैं। और बचा ये अंदर का भी हम जला देंगे। ये अंदर का लाइट यहाँ से जाता है, तो ये आपको माइक्रो स्विच दिया हुआ है। जब माइक्रो स्विच जब अंदर जाता है तो ये दब जाता है। ये खांचा हुआ देख सकते हैं किस तरह से जला हुआ, दबाने के बाद देख सकते हैं ये। ठीक है, पूरा वायरिंग आपको समझ में आ चुका है। अभी इसको चार्जिंग सॉकेट लगा के आप इंडिकेटर देखिए जल रहा है, ये चार्जिंग हो रहा है। अब इसको फिटिंग करना बाकी है, फिटिंग भी करेंगे, इसको आपको दिखाएंगे फिट करके। ठीक है, इसका कनेक्शन छोड़ ही देते हैं, ये भी इजी है लेकिन वीडियो बड़ा हो जाएगा। ठीक है, इसको बैटरी को पहले इसमें 3 पीस बैटरी लगा हुआ था जो 1.2 वोल्ट का हुआ है, 3.7 वोल्ट का है। सेम वोल्टेज टोटल करने के बाद एक ही होगा। ये एक बैटरी का कीमत 50-55 रुपये दाम है इसका। इस बैटरी ज़्यादा पड़ जाएगा, इसीलिए ये बैटरी लेना पड़ा। इसको बाहर ही लगा देंगे, अंदर में जगह नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कटिंग करेंगे तो ये यहाँ पर टाइट होता है, इसका मेन जो है इससे यहीं पर ये टाइट होगा। आगे पूरा सिस्टम ख़त्म हो जाएगा अगर कटिंग करके ये बैटरी डालेंगे तो। इसीलिए इन 2 वायरों को हम बाहर निकाल देते हैं ताकि बैटरी बाहर ही रहे। इस तरह से बैटरी बाहर से ही रहेगा। इस सॉकेट को डाल के देखते हैं। यहाँ पर
क्लैंपिंग ख़त्म हो जाए। देख सकते हैं ये सही हुआ, जाके बैठ तार भी इधर उधर नहीं जाएगा। ये अब इसको सेटिंग करना सबसे बड़ी बात है, सेटिंग करना। देख सकते हैं दोनों खूंटी में ये जाएगा। इसका अपना गार्ड बना हुआ है, ये गार्ड में चल गया, देख सकते हैं ये। और इसका बाद इसमें ये गार्ड में जाएगा यहाँ पर, और कहीं पर ये कट का दाग लगा हुआ है यहाँ पर, देख सकते हैं यहाँ पर ये जाएगा। इसमें लगा देते हैं ताकि ये ठीक है, ये बैठ चुका है शायद। और इसको यहाँ पर इस तरह से रहेगा ये। और आपका समझने वाला कुछ बात है इसमें, अभी यहाँ पर ये दिक्कत देने वाला है। देख सकते हैं ये कि ये इधर नहीं आएगा, तो इसमें आप ये घाट देख रहे हैं, ये घाट इस घाट में आएगा। यहाँ पर देख रहे हैं ये घाट देख रहे हैं, यहाँ पर इस घाट में आएगा ही। इसको सही से एडजस्ट करना होगा ताकि ये बाहर निकल जाए। देख सकते हैं ये घाट में ऊपर आ रहा है। अब इसको इस तरह से कर देते हैं। अब घाट में आने के बाद भी आप देखिए यहाँ पर एक और घाट दिया हुआ है, ये घाट दे रहे हैं। इस तरह का घाट यहाँ पर बैठेगा। अब ध्यान से देख सकते हैं ये घाट दिया हुआ है, नहीं तो ये डिस्टर्ब करेगा ये आपको। इस तरह से हो चुका है। ये बैठ चुका है, लेकिन इस घाट को हम इस जगह को इधर लाना होगा हमको, ताकि इस तरह से होगा। ये सामने रहेगा, ये नहीं रहेगा, ठीक है। ये सामने आके ये लोग फंस जाएगा ये ला। अब हमको फिर ये इसको घाट में बैठाना होगा। ये घाट में बैठ चुका है, देख सकते हैं। अब इसको हम नीचे की तरह इसको सेट करेंगे। देख सकते हैं ये सेट हो चुका है, बैठ चुका है। हाँ, अब यहाँ पर समझने वाला बात है। देख सकते हैं ये दो इसमें रबड़ दिया हुआ है गार्डर टाइप का, ये दो जाएगा इसमें, एक इसमें जाएगा, एक सेम इसमें दिया हुआ है। देख सकते हैं ये जो है ऐसा में देना होगा कि ये ठीक है। अब देख सकते हैं इसको, ये जो घाट दिया हुआ है इसमें जाएगा, रबड़ जो दिया हुआ है इसमें जाएगा, एक ही साइड में दिया हुआ है। देख सकते हैं ये जाके इसमें, एक इसमें दिया हुआ इस टाइप का अंदर में है। यहाँ पर नीचे में दिखाई नहीं देगा सबका, आपको ये फिट करके दिखाएंगे थोड़ा सा आगे। इसको थोड़ा सेट करते हैं, उसके बाद दोनों घाटों में ये जाएगा इस तरह से। ठीक है, इसको स्क्रू को इससे टाइट करते हैं। ये जाके आपको आगे तक लंबा स्क्रू है, जाके आगे तक ये टाइट होगा। इसको सही से नहीं बैठेगा तो ये यहाँ पर एक कट है, कट में ये तार निकल जाता है यहाँ से,
ये ध्यान रखिएगा, नहीं तो ये बैठने नहीं देगा सही से। ठीक है, अब देख सकते हैं ये दोनों उठ में जा रहा है। यहाँ पर टानने के बाद ये अब देख सकते हैं ये टच कर रहा है। माइक्रो स्विच को ये दबा दिया अभी इसी वक्त, ये टानने के बाद तो ही ये जलता है। आपको चला के दिखाते हैं। ये बैटरी का कनेक्शन देख सकते हैं, कर रहे हैं। बैटरी का ये कनेक्शन है, ये बाहर ही रहेगा। पार्टी बोला है बाहर में रखने के लिए, कोई दिक्कत नहीं है उसको। ठीक है, आप देख सकते हैं ये जल रहा है। ये स्विच दिखा रहे हैं आपको, देखिए ये आएगा स्विच, देखिए ये बंद हो चुका है। जैसे ही स्विच को हम दबाएंगे इस तरह से तो ये जलेगा, देख सकते हैं। अभी देख सकते हैं ये छोड़ दिए, जल रहा है। इस तरह ये जाके ऐसे में ही रगड़ा रहा है, ये टच कर रहा है, देख सकते हैं ये तो ही जल रहा है। ये माइक्रो स्विच से ही ये जल रहा है, माइक्रो स्विच से ये बटन काम कर रहा है, जल रहा है स्विच। ये सामने का आप देखिएगा तो ये स्विच है, यहाँ पर जो स्विच दिया हुआ है देख सकते हैं। तो ये आपका कनेक्शन सही हो चुका है। ठीक है, इसको थोड़ा देर के लिए बंद करते हैं। इसको कनेक्शन ये फिट कर सकते हैं आप। ये कनेक्शन हो चुका है, ये फिट करके आपको दिखाते हैं। ये यहाँ पर ठीक है, बढ़ जा रहा है। ये आप देख सकते हैं लाइट जल रहा है। ठीक है, इसको ऑफ कर दिए। यहाँ पे आप देखिए ये भी जल रहा है, देख सकते हैं। ये फुल कनेक्शन हो चुका है। अब इसको हम बंद करके यहाँ पर आपको चार्जिंग सॉकेट लगा के दिखा रहे हैं। देखिए इंडिकेटर जल रहा है, चार्ज हो रहा है। अभी इस वक्त बैटरी चार्ज हो रहा है। ठीक है, देख सकते हैं, ये निकाल देते हैं, फिर ये देख सकते हैं ये सही कनेक्शन हो चुका है। बस इस बैटरी को यहाँ पर किसी तरह से एडजस्ट कर देना होगा ताकि ये भी जले। ऊपर में ही रहेगा तो ठीक है। यहाँ से टेप साट के इस तरह से कर देना होगा। अभी आपको टेप कर ही देते हैं, देखते हैं डोर में टेप होगा तो कर देने से ही ठीक है। ये थोड़ा बड़ा वायर हो चुका है। ठीक है, ये इसको कट कर देंगे, नहीं होगा तो थोड़ा वायर रखना जरूरी नहीं है। इसको कट कर देते हैं यहाँ से, या इसको फाइनल इसको बैटरी का कनेक्शन कर देते हैं। देख सकते हैं इधर भी कट करेंगे।
इसको सोल्डिंग कर देते हैं। ठीक है, हो चुका है। यहाँ पर टेप साट देना होगा ताकि आपस में ये बैटरी टच ना करे। ये लिथियम बैटरी है। स्पार्किंग होता है। ये सेफ्टी बहुत ज़रूरी है इसके लिए। देख सकते हैं ये हो चुका है। अब इसको टेप मार देंगे इस तरह से। स्लो टेप का यहाँ पर इस्तेमाल कर लेते हैं। ये सोलर से भी चार्ज होगा, लेकिन यहाँ लाइन प्रॉब्लम नहीं है, इसीलिए इसको देख सकते हैं ये अब सही हो चुका है। इस तरफ ये जल रहा है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। देख सकते हैं ये भी जल रहा है। ठीक है, इसी तरह आप कनेक्शन कर सकते हैं। इस चार्जिंग एक बार लगा के दिखा दे रहे हैं। ये लाइट ऑफ कर देते हैं तो एलईडी कर सकता है। देख सकते हैं ये। ठीक है, आप इसी तरह बना सकते हैं।